बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू बिगिनर्स किचन। हमारी आज की रेसिपी है बहुत ही ज़बरदस्त सी चिकन स्टॉक की रेसिपी, या फिर चिकन की यखनी भी आप इसको कह सकते हैं, जो कि विंटर्स में बच्चों बड़ों के लिए सबके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप इसको बनाएं और आराम से यूज़ कर सकते हैं। इस चिकन स्टॉक को आप सब्ज़ी वगैरह में, पुलाव वगैरह में या डिफरेंट सूप्स वगैरह की रेसिपीज़ में भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। सर्दियों में बच्चों में नज़ले ज़ुकाम और गले ख़राब की जो शिकायत होती है उसमें ये बहुत ज़्यादा मुफीद होता है। आप उनको भी ज़रूर ये दे सकते हैं। तो चलिए अब इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने लिया है चिकन 750 ग्राम्स, जो कि मैंने बोन्स वाला पार्ट ज़्यादा लिया है क्योंकि इससे इसके फ्लेवर्स वगैरह अच्छे आते हैं यखनी के अंदर। और अगर आपको देसी चिकन, ऑर्गेनिक चिकन आपके पास अवेलेबल हो तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उससे ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। ये छोटे वाला लहसुन है, ये मैंने लिया है 1.5 टेबल स्पून। ये मैंने लिया है 2 इंच का टुकड़ा अदरक का। फिर धनिया आधी गड्डी। ब्लैक पेपर मैंने ली है 1 टीस्पून। 8 से 10 अदद लौंगे हैं, 2 बड़ी इलायची, और साथ ही मैंने दालचीनी ली है 3 से 4। एक दरमियानी प्याज ली है, जिसकी मैंने इस तरह से क्यूब्स कटिंग कर लिए हैं बड़े बड़े। सॉल्ट यूज़ किया है इसमें 1/2 टीस्पून। तो चलिए अब रेसिपी स्टार्ट करते हैं। चिकन स्टॉक बनाने के लिए हमने यहाँ लिया है एक बर्तन, उसमें मैंने डाला है 12 कप पानी। इसको मैंने हल्का सा गर्म किया है। इसमें अब डालेंगे हम सारी चीज़ें, जिसमें सबसे पहले प्याज, ब्लैक पेपर और लौंगे हैं कुछ, दालचीनी और इलायची, लहसुन, नमक, और साथ ही हम डाल देंगे इसमें चिकन। धनिया भी इसमें डाल देंगे। ये साथ ही हम अदरक भी डाल देंगे इसमें। इसके मैंने पीसेस कर लिए थे। इसको अच्छा सा कलर देने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ 1/4 टीस्पून हल्दी। इसके अलावा अपनी पसंद की इसमें वेजिटेबल्स भी आप डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे कैरेट्स यूज़ कर रही हूँ। इसको तकरीबन हमने 1.5 से 2 घंटे तक बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर कुक करना है, ताकि अच्छी तरह से इसकी यखनी बन सके। 1.5 घंटा हो चुका है। चिकन स्टॉक तैयार हो चुका है। इसको हम निकाल लेते हैं। तो तैयार हो चुका है हमारा ज़बरदस्त सा फ्लेवरफुल चिकन स्टॉक। इसको हमने स्ट्रेन कर लिया था। जो चिकन था वो आप इसको श्रेड करके यूज़ कर सकते हैं डिफरेंट रेसिपीज़ के अंदर। इस चिकन स्टॉक को आप डिफरेंट रेसिपीज़ के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके अंदर थोड़ा सा सॉल्ट और ब्लैक पेपर डालकर आप बच्चों को भी दे सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा आपको। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और साथ ही जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि इससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सकें। अगर मेरा आज का वीडियो, आज की रेसिपी अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिएगा। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ इस रेसिपी को शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम मिलेंगे किसी और अच्छी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।